वेलकम बैक टू द चैनल। होप यू गाइस आर डूइंग एब्सोल्युटली वेल। दिस इज दीपेश एंड यू आर वाचिंग मेडिसिन्स। गाइस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं फार्मा इंडस्ट्री, इंडियन फार्मा इंडस्ट्री से रिलेटेड एक बहुत ही बुरी न्यूज़। आपको पता चल गया ही होगा, जो मेडन फार्मा है बेसिकली इंडियन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, जो कि गैम्बिया, जो कि अफ्रीका की एक कंट्री है, उसके लिए मेडिसिन प्रोड्यूस करती है। उन मेडिसिन का नाम है प्रोमेथाज़ाइन ओरल सोल्यूशन, कॉफेक्स मेलिन ओरल सोल्यूशन, कफ सिरप है बेसिकली ये, मार्कॉफ बेबी कप सिरप और माग्रिप एंड गोल्ड सिरप। ये बेसिकली सिरप्स है जो कि बेबीज़ के लिए यूटिलाइज़ करते हैं उनको कफ कोल्ड एंड सिरप, कफ कोल्ड एंड फीवर के लिए। बेसिकली जो इनमें कंटेंट है जो कि एक्सीपेंट है, जो कि सिरप्स को प्रॉपर बनाने के लिए यूटिलाइज़ करते हैं, वो है डाइथिलीन ग्लाइकॉल और इथिलीन ग्लाइकॉल। ये सब जो एक्सीपेंट्स है वो जो एक परमिसिबल अमाउंट होता है उससे ज़्यादा प्रेजेंट है, जो कि एक बेसिकली एक स्टैंडर्ड होता है। जिससे ज़्यादा आप यूटिलाइज़ करते हैं तो वो ह्यूमन बॉडी के लिए साइड इफ़ेक्ट कॉज कर सकता है। तो ये ज़्यादा क्वांटिटी में प्रेजेंट होने की वजह से ये साइड इफ़ेक्ट दिखा है, ऐसा WHO ने अपनी रिपोर्ट में, इनिशियल रिपोर्ट में कहा है। तो एज अ कंट्री WHO ने इंडिया को बताया है कि भाई दिस इज़ ये केस क्रिएट हो रहा है, और इंडिया CDSO जो कि एक सेंट्रल ऑथराइजिंग बॉडी है, वो इस पर अभी स्टडी करेगी फर्दर। तो CDSO ने कहा है कि आप ये जो डेटा आपने दिया है उसे अच्छी तरीके से स्टडी करके, और ज़्यादा डेटा चाहिए जिससे हम इसके बारे में फर्दर स्टडी कर सके और पूरे जो इंसिडेंट है उसकी जांच कर सके। तो बट गाइस बहुत ही बेकार न्यूज़ है ये कि 66 बच्चे की डेथ हो चुकी है, भले वो किसी भी कंट्री के हो। बेसिकली उन्हें होता क्या था, स्टार्टिंग में डायरिया, रीनल फेलियर होगा और उसकी वजह से हॉस्पिटलाइजेशन एंड फर्दर कॉम्प्लिकेशंस, और उसकी वजह से डेथ। बेसिकली क्या होता है, जो इंडियन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है उस पर सारी दुनिया का बहुत ज़्यादा विश्वास है, क्योंकि हमने वैक्सीन्स बनाई और वैक्सीन सारी दुनिया को दी। एंड लाइक एक मेडिसिन इज़ ऑल अबाउट योर ट्रस्ट, कितना ट्रस्ट करते हो। तो एक इंसिडेंट बहुत ही मतलब बोलते हैं ना, फार्मा इंडस्ट्री के ऊपर बहुत बेकार इम्पैक्ट डाल सकता है। एक अपने लिए इंसिडेंट से अपने को एक सीख भी मिलती है कि मेडिसिन आर फॉरेन बॉडीज़ जो हम अपने लिए लेते हैं। तो मेडिसिन हमें बहुत ही प्रिसिशन से लेना चाहिए। कोई भी मेडिसिन लेते समय अपने आप को डॉक्टर से बात करें, जो भी आपका हेल्थ केयर प्रोफेशनल हो उससे बात करें। तो मतलब यू शुड टेक मेडिसिन विद वेरी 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 प्रिसिजन। तो गाइज़ ये न्यूज़ अपडेट आपको बताना चाहता था, क्योंकि इट बिलोंग्स टू द मेडिसिन्स एंड मेकिंग यू अवेयर अबाउट मेडिसिन इज़ माई धर्म। एंड बहुत ही बुरी ये खबर है गाइज़। इफ़ यू फाइंड एनीथिंग इन्फॉर्मेटिव इन दिस, प्लीज़ शेयर विद योर फैमिली एंड फ्रेंड्स एंड बी हैप्पी। जय हिंद, जय भारत।